शुरू की थी शराब पला दसा की मैं बलती मुंडा देसी वेखन मैनू परदेसी गोरे ते कालियां दी दुनिया च भला की मैं रंगे नाल बैके अख नाल अख नू मिला के नदी उड़दी है छाला ते ओए मेरा दिल तेरे जो अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर ब्रांड न्यू एपिसोड ऑफ आज़ाद कश्मीर। दिस इज़ अ पार्ट 3। तो गाइस अब हमारा जो ना ये तीसरा व्लॉग है आज़ाद कश्मीर का। हम केरल गए थे और अब अरन केरल से वापस आ चुके हैं। केरल में हमने स्टे किया है, यहाँ पे हम डिनर करने लगे हैं। डिनर दोस्तों हम लोगों ने कर लिया है, तो अब हम बोन फायर के लिए नीचे आ गए हैं। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बिल्कुल ये आपके जो ना बिल्कुल सामने जो दरिया नीलम है और साथ ही LOC है, यानी कि इंडिया पाकिस्तान का बॉर्डर है। के सामने ना क्या बात है जी, माशाल्लाह। देखें यारो संभलना मुश्किल हो गया ला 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 क्या कहूं मैं जो देखा तूने मेरा बिस्मिल हो गया, जो मेरी लेगी शराबी ये दिल हो गया। पुलिस वाले ना तो पहचान दे, अच्छा जी घोड़े मारा कब्रिस्तान दे यारा नु चुकिया फिर रब्बा मैनू आन दे। दीवाना मेरे मुंह न लगो, मैं दीवाना मेरे मुंह न लगो। क्या बात है। शुरू की थी शराब पला दसा की मैं बलती मुंडा देसी वेखन मैनू परदेसी गोरे ते कालियां दी दुनिया च भला की मैं सूर च लिखी है आपे सूर च लिखी है वध कटिया बोल गया ना काफी। चलो रंगे नाल बैके अख नाल अख नू मिला के दिल दियां गल्लां करांगे रोज रोज बैके सच्चियां मुहब्बतां निभा के। वो तेनू लखा तो छुपा के रखा, खाते सजा के तू है मेरी वफा अपना बना के मैं तेरे लिया यारा ना पावे कदे दूरियां है तू यादा तेनू जना के मैं बता नदी उड़दी है छाला ते ओए मेरा दिल तेरे जो तेरा किले हयाला ते ओए मेरा दिल तेरे ते तेरा किले हयाला ते ओ मंज साइकिल चलानी है, ओ मंज साइकिल चलानी है चरस साता पींदे मिटांदी है फिर एक बारी चरस साता पींदे डोरिया मिटांदी है। तुसी आयो ते जायो ना, तुसी आयो ते जायो ना सानू भावे भुल जायो साडा प्यार भुलायो ना। क्या बात है। सानू भावे भुल जायो साडा प्यार भुलायो ना। चलो जी काली काली अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान। ये खेरन आज़ाद कश्मीर की सुबह है दोस्तों, और मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे जो कुछ मुकामी लोग हैं वो लकड़ियों का शिकार कर रहे हैं।
अच्छा, हमको सिखा रिया है। देयार की लकड़ी है और बहुत बहुत चंदन की बहुत महंगी लकड़ियां हैं इधर। ये देखें गाइस, मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे शिकार हो रहा है लकड़ियों का। ये देखिए दोस्तों, ये देखें यहाँ पे मकामी लोग कुछ लकड़ियाँ पकड़ रही हैं। वो पहाड़ों से जो फ्लड में जो ये लकड़ी आती है बहुत महंगी होती है। ये देखें दोस्तों, चंदन की देयार की बहुत महंगी लकड़ी होती है, करोड़ों रुपए की ये लकड़ी है। ये दोस्तों पकड़ रहे हैं मकामी लोग। और ये देखें, ये सामने LOC है, लाइन ऑफ कंट्रोल इंडिया और पाकिस्तान। और ये सामने जितनी भी कैंपिंग आपको नज़र आ रही है दोस्तों, ये इंडिया की है तो इसमें बहुत सारे मुसलमान भी हैं और इंडिया के लोग हिंदू भी हैं। लेकिन ये जो सामने वाला पहाड़ है ये इंडिया का है, ये देख सकते हैं। और उन्होंने कैंपिंग की हुई है। हेलो ये देखें दोस्तों, ये सामने जो है वो इंडिया वाले लोग खड़े हुए हैं, वो देखें। और ये हमारे लड़के देखें, इनको आखिर आई हुई है। ऐसे लग रहा है जैसे इनके फूफी के मुंडे हैं। वो देखें, वो भी देखें, वो हाथ हिला रहे हैं और इशारे कर रहे हैं। और ये चेक करें, इनको चेक करें जरा भाई। हाँ जी, हाँ जी। डिस्क्राइब द टूर इन अ वन वर्ड। अरे कहना क्या चाहते हो? Only I have one word. चा मजे नहीं बस। यार बताओ टूर के बारे में एक लफ्ज में डिस्क्राइब करना, कैसा रहा टूर? एक लफ्ज। Fabulous. आउटस्टैंडिंग। डिस्क्राइब इन वन वर्ड टूर के बारे में, जल्दी जरा। मेरा अच्छा था, अभी दिल खफा है। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं? वन वर्ड। जन्नत। ओह ग्रेट, माशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। डिस्क्राइब द टूर इन अ वन वर्ड। कैसा था टूर? बहुत अच्छा। नाइस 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 नाइस। टूर कैसा रहा आपका इन अ वन वर्ड? टूर आपका कैसा रहा इन अ वन वर्ड बताइएगा, कैसा? जी कल तो बहुत मज़ा आया। सारे पैसे वसूल हो गए टूर के। लेकिन रात जो है ज़रा माहौल ज़रा ये कह लें आप टेंस हो गया था। बाकी ओवरऑल अच्छा रहा ये एक्सपीरियंस। सही हो, थैंक यू। यार चीटिंग नहीं, कौन? ये लड़की मेरे सामने मेरा लिए जाए जाए जाए, हाय हुक हाय हुक हाय। ये आगे फिर चल भाई चल, तू अके हो, चल भी अके हो। मेरा दिल लिए जाए जाए ये हाँ ये दोस्ती हम नहीं छोड़ेंगे तेरा साथ ना चाचू, तेरा साथ। ये चलो ये आ गया। चल साजिद बोल हम तो। क्या बोले था मुझे? ये कौन है? ये जो तेरी पायलों की चंचन है, आशिकों के दिल। चलो ये हल्का सुरूर है, ये तेरी नजर का कसूर है, शराब पीना सिखा दिया। अलिफ से इस कदर हम सफर हम तो जी। क्या बात है, हम सफर रे राजा को रानी। हाँ जी अंकल, ये आगे आप चले, हमें नहीं क्या अलिफ। यार मेरे सलाजीत ने नहीं यार, सिद्धू मूसेवाला।
गुस्से वाला अनारकली डिस्को चली डिस्को चली इससे आगे का मैं नहीं पता। आगे क्या है लफ्ज? आखिरी लफ्ज क्या है? ये दुनिया मेरे काम की नहीं, ये कह दो। चलो जी, मेरे काम की नहीं। आगे अभी बड़ा कुछ बनेगा। चलो, काम की नहीं भाई, नून गुन्ना। भाई मजा आया।